आज मैं बनाऊंगा चिकन चीज़ रोल पराठा। इसके लिए हमें चाहिए एक पराठा, चीज़, मायोनीज और चिकन। जो चिकन था वो मेरे पास पहले बना था। अब हम जाके किचन की तबाही उतारते हैं। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। सबसे पहले मैंने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन ले लिया और उसमें मैंने एक ही साइड पे चिकन गर्म होने के लिए रख दिया और दूसरी साइड पे मैंने पराठा गर्म होने के लिए रख दिया। जब चिकन गर्म हो गया तो मैंने उसी के ऊपर सेट करके चीज़ डाल के उसको मिक्स कर दिया और दूसरी साइड पे मैंने वो जो पराठा था उसके ऊपर मायोनीज़ और केचप लगा दी और बाद में मैंने उसको रोल कर दिया। और ये आगे हमारी फाइनल लुक। मैंने भाई इसको डेकोरेट नहीं किया क्योंकि भाई मैंने अभी खा लेना था इसको। तो ये है हमारी फ़ाइनल लुक इसकी। और यार ये बहुत मज़े का बना था। आप लोग भी घर में लाजमी ट्राई करना और कमेंट्स में कोई मुझे ना कहे कि मुझे भी खिलाओ। भाई खुद बनाओ, खुद मेहनत करो। अल्लाह ताला ने आपको हाथ दिए। अल्लाह हाफिज़।